जो मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम कर रही थी। मुझे जो है आधा घंटा 1 घंटा भी बैठना जो है मुश्किल हो जा रहा था। अपना काम नहीं कर पा रहा था, चलना फिरना भी मुश्किल हो रहा था, कंटिन्यू पेन हो रहा था, रात में सोने में दिक्कत हो रही थी, तकलीफ़ें हो रही थी। जब सोता था तो जो है पूरा काफ़ जो है वो क्रिम्पिंग करती थी कि वेदर इट इज़ पॉसिबल और नॉट। सो आपने जिस तरीके से डेमोंस्ट्रेशन दिया और जो चीज़ें मुझे बताई उससे मुझे जो है ये इल्म हुआ कि इंशाअल्लाह ताला मन उम्मीद है कि जो है यहाँ पर जो है मुझे सही ट्रीटमेंट मिलेगा। इन 5 दिनों में जिस तरीके से आपने ट्रीटमेंट किया, मैं काफ़ी रिलीफ़ फ़ील कर रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा। थैंक यू।